तो आज हमारे पास एंट्रोक आई है, BS4 मॉडल है। इसमें बहुत आवाज़ है गाड़ी में, दिखाता हूँ आपको। ये देख लो आप, चलिए ये चला है 34,270। अब इसको एक बार स्टार्ट करते हैं। ये देख रहे दोस्तों कितना तेज़ आवाज़ आ रहा है इसमें। बाकी दोस्तों अब इसको पूरा इंजन उतार के देखते हैं इसमें क्या कमी निकल रही है। बाकी मैं आपको खोल के भी दिखा रहा हूँ अच्छे से। अब इसकी सीट खोल देते हैं पहले। तो ये सारा हमने खोल दिया है इसको। अब इसका इंजन उतारते हैं। इसका इंजन उतार दिया। अब ये देखो, अब इसका ये सेल्फ का बन भी खोलते हैं, देखते हैं इसमें क्या निकलता है। अब कवर वगैरह निकाल देते हैं अच्छे से। इसका ये वाला कवर निकाल देते हैं। उसके बाद ये फैन खोलते हैं इसका। दोस्तों अब ये फैन मैंने खोल दिया। इसका ये कवर खोल देते हैं पहले इसमें। दोस्तों देखो इसके अंदर पेच ये लगा हुआ है इसमें। ये दोस्तों इसका कवर है, ये इंजन कवर। अब ये खोलते हैं इसका मैग्नेट। 17 नंबर के बोर्ड लगा हुआ है, इसको खोलते हैं। एंट्रोक का मैग्नेट कूलर। अभी इसको यहाँ पे लगाएंगे मैग्नेट में, फिर हमारी मैग्नेट बाहर आएगी। इसको दोस्तों अच्छे से टाइट करके इसके बाद खोलते हैं इसको। ये दोस्तों उसकी मैग्नेट देखो कितनी इसमें धूल मिट्टी जमा हुआ है। ये इसकी स्टार्टर प्लेट। अब ये हमने मैग्नेट खोल दिया। अब इसका ये खोलते हैं इसकी ये वाली प्लेट, सेल्फ वाली। ये दोस्तों इतने सारे इसमें बोर्ड लगे हुए हैं 8 नंबर के। अब इसके निकालते हैं प्लेट बाहर। ये दोस्तों देखिए इसकी प्लेट। ये दोस्तों की देखो सेल्फी घर आ रही। इसको खोलते हैं, बाकी आपको दिखाते हैं इसमें क्या निकलता है। जो आवाज़ आ रही थी ना इस गाड़ी में, वो दिखाते हैं हम आपको अच्छे से। दोस्तों ये देखो इसके है वन वे। ये वन वे देखो दोस्तों बिल्कुल ख़राब हो गई। इसको वन वे नहीं डालेंगे। देखो इसकी स्प्रिंग वगैरह ना, ये बिल्कुल ये सारी बिल्कुल ख़त्म हो गई हैं। ये बिल्कुल जैसे लूज होता है ना, तो ये बिल्कुल ये ख़राब हो जाती है। तो हम ये वन वे अपने यहाँ डाल देंगे तो हमारी ये सेल्फ की आवाज़ बंद हो जाएगी। ये हम वन वे लाए हैं, नया वन वे है बिल्कुल। अब इसको लगाते हैं, देखते हैं इसकी आवाज़ में क्या होता है। आवाज़ इसकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब ये वन वे हमने लगा दिया इसके अब अच्छे से बिल्कुल। ये 24 नंबर के बोल्ट है। ये पहले इसकी पत्ती लगाते हैं। अब ये 24 नंबर का इसमें नट लगा देता है अच्छे से, बिल्कुल फुल टाइट कर देंगे इसको। बोल्ट बिल्कुल अच्छा स्टार्ट कर दिया है। ये देख रहे हो जो आप इसकी पत्ती हम इसको हल्का सा बैंड कर देंगे ताकि इसका बोल्ट खुले ना।
तो आपको मैंने पत्ती बिल्कुल अच्छे से बैंड कर दिया यहाँ पे, ताकि नट ढीला ना हो दोबारा। तो अब ये सल्फ का इसका ये आइटम है, सल्फ की घरारी है। इसके पहले पिन लगा देते हैं इसकी, फिर ये लगा देते हैं इसकी घरारी अच्छे से। ये हमने घरारी लगा दिया। अब इसका ये लगा देते हैं टापा। ये इसका टापा दोस्तों लगा दिया। अब ये कवर प्लेट लगा दी मैंने इसका, ये लगा देते सारे नट इसके अच्छे से लगा दिए। अब इसकी ये लगा देते हैं मैग्नेट। ये दोस्तों में मैग्नेट लगा दिया है, इसमें लगा देते हैं अब 17 नंबर का नट। कवर वगैरह मैंने अच्छे से लगा दिया है। अब इसकी ये फैन लगा देते हैं इसकी, अच्छे से टाइट कर दिया है। इसको हल्का सा साफ करके अब इसका ये जो फैन ये है इसका कवर, ये कवर लगा देते हैं इसका ये लगा दिया। इसके स्क्रू वगैरह सारा लगा देते हैं अच्छे से। तो अभी हमारा इंजन बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। अब इसको चढ़ाते हैं। ये इसकी ये रही बॉडी, अब इसको चढ़ा देते हैं अच्छे से। बाकी हमने सारा इसमें सब कुछ कंप्लीट कर दिया है। गाड़ी देखो हमने बिल्कुल अब अच्छे से पैक कर दिया है। अब इसको आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। दोस्तों आवाज़ देखो इसकी बिल्कुल अब बंद हो गई है। आवाज़ सारा मतलब बिल्कुल ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास भी अगर एंटर होगा तो सेल्फ में अगर आवाज़ आ रही है तो आप जो मैंने आपको दिखा था ना गोल वाला, वो आप वो बन पे और वो एक जो घरारी बताई है 18 नंबर की, वो घरारी डाला लोगे और बिल्कुल इंजन साइलेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें। थैंक यू दोस्तों।